weekend. Very good afternoon to all of you. This is Abhilasha Nahata, your social science teacher. So class, today we all are going to continue our chapter number 4 of your geography textbook. The name of the chapter is agriculture. In our previous class, we discussed about nomadic farming. After that, we discussed about commercial farming and we discussed about the major crops. Okay, we discussed about the major crops like rice, wheat, millets, beverage crops, fiber crops, etc. So now after that, we talked about agricultural development. Agricultural development, it refers to efforts made to increase farm production, made to increase the yield in order to meet the growing demand of population and the growing to meet the growing demand of increasing population and jo bhi agro-based industries hain unki demands ko fulfill karne ke liye agricultural development usse kaha jata hai. Theek hai? So now today we will see today we will discuss about farming system in a developing country and a developed country. What is the difference between what is the basic difference in agriculture in the developing and a developed country? So for the developing country, we will take the example of India. So a farm in India, and for a developed country, to comprehend the understanding of agriculture in developed country, we will take the example of USA, United States of America. Okay, so now a farm in India. There is a small village, Adilabad, in Ghazipur district of Uttar Pradesh. Munna Lal is a small farmer in this village who has farmland of about 1.5 hectares. His house is in the main village. He purchased high yielding varieties of seeds from the market every alternate year. The land is fertile and he grows at least 2 crops in a year, which are normally wheat or rice and pulses. The farmer takes advice of his friends and elders as well as government agricultural officers regarding farming practices. He takes a tractor on rent for plowing his field. Though some of his friends still use traditional method of using bullocks for plowing, there is a tube well in the nearby field that he takes on rent to irrigate his field. So a very small village of Uttar Pradesh, the name of that village is Adilabad. It's in Ghazipur district. Okay, so the name of the farmer is Munna Lal and he is a very small farmer. So he has a farmland of about 1.5 hectare. 1 hectare is equals to 10,000 meter square. So he has 1.5 hectares 1.5 hectares of farmland. So its house is in main village and he purchases high yielding varieties of seeds, HYV seeds, every alternate years. ठीक है, हर दूसरे साल वो क्या करता है, HYV seeds जो है अच्छी quality के जो HYV seeds है उन्हें purchase करता है market से. The land is very fertile. उसकी जो land है बहुत ज्यादा fertile है and he grow at least 2 crops in a year. चाहे वो rice हो, maize हो, wheat हो या फिर pulses हो, इनमें से कोई भी 2 crops को वो grow करता है. He even takes advice of his friends and elders या जो भी government officers या agriculturalists आते हैं, officers आते हैं, उनसे वो काफी help भी लेता है, उनसे वो farming practices से regarding जो भी doubts होते हैं वो clear करता है, advice लेता है. He takes ट्रैक्टर ऑन रेंट. ट्रैक्टर बहुत महंगा आता है, बहुत एक्सपेंसिव होता है, तो वो रेंट पे क्या कर लेता है, ट्रैक्टर को ले लेता है और उससे अपनी फील्ड को क्या करता है, प्लो करता है, उससे अपनी फील्ड को प्लोइंग कर लेता है. ठीक है, टिल कर लेता है अच्छे से अपने लैंड को. बट उसके कुछ फ्रेंड्स जो हैं जो रेंट पे नहीं ले पाते हैं ट्रैक्टर, तो वो अभी भी जो है ट्रेडिशनल मेथड जो आप ये पिक्चर में देख रहे हो, बुलॉक्स का यूज किया जा रहा है लैंड को ब्लो करने के लिए, तो वो क्या करते हैं अभी भी, किस चीज का हेल्प लेते हैं, वो ट्रेडिशनल मेथड ऑफ यूजिंग बुलॉक्स फॉर प्लोइंग उसका यूज लेते हैं. और जो मुन्ना लाल है उनके
उसके पास के फील्ड में तो दो ट्यूबवेल्स लगे हुए हैं, तो समटाइम्स वो क्या करता है अपने लैंड को इरिगेट करने के लिए ट्यूबवेल्स भी जो है रेंट पे ले लेता है, ठीक है। सो नाउ मुन्ना लाल ऑल्सो हैज टू बफेलोज एंड फ्यू हेंस, कुछ उनके उनके पास कुछ बफेलोज है और कुछ हेंस भी है। ही सेल्स मार्केट इन द कोऑपरेटिव स्टोर लोकेटेड इन द नियर बाय टाउन। ही इज अ मेंबर ऑफ द कोऑपरेटिव सोसाइटी विच ऑल्सो एडवाइजेस हिम ऑन द टाइप ऑफ फॉडर फॉर हिज एनिमल्स, सेफ्टी मेजर्स टू प्रोटेक्ट द हेल्थ ऑफ द लाइफ स्टॉक एंड आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। नाउ कोऑपरेटिव मुन्ना लाल जो है उनके पास दो बफेलोज भी हैं, ठीक है, कुछ उनके पास मुर्गियां भी हैं, हेन भी हैं, और जो वॉट एवर द मिल्क द बफेलोज प्रोड्यूस्ड उसको वो क्या करता है कोऑपरेटिव स्टोर में। कोऑपरेटिव स्टोर क्या होता है, कोऑपरेटिव स्टोर यू कैन से कोऑपरेटिव स्टोर मींस इट इज अ रिटेल इंस्टीट्यूशन जो कोई भी मतलब कंज्यूमर्स मिलके क्या करते हैं ऑपरेट करते हैं कोई, और वो कंज्यूमर्स वॉलेंटरी का क्या करते हैं बहुत सारे कंज्यूमर्स जो है मिलके ऑर्गेनाइज करते हैं और वहां पे सोसाइटी के प्रॉफिट के लिए जो वो काम करते हैं उनको बोलते हैं कोऑपरेटिव स्टोर। तो उनके टाउन के पास में ही एक कोऑपरेटिव स्टोर है, ठीक है, वहां पे वो मिल्क को सेल कर देते हैं। And he is a member of the cooperative society, so sometimes he take advices from the cooperative members and what type of fodder am I supposed to give to my buffaloes or hen ko kya khilana chahiye, theek hai, kya what are the measures, safety measures I can take to make my cattle and to make my hens healthy, ठीक है, जितने भी लाइफ स्टॉक है उनको हेल्दी रखने के लिए क्या कर सकते हैं। इवन आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, अब देखिए जो हेन है, अब एक तो है नेचुरल फर्टिलाइजेशन प्रोसेस से क्या होता है हेन्स जो है एग्स को ले करती है, ठीक है, और आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन क्या होता है जब आप क्या करते हो आर्टिफिशियली, ठीक है, इन नेचुरल प्रोसेस से आप हेन को कुछ ऐसा फीड करवाते हो और उनका जो रिप्रोडक्टिव पार्ट है उससे उसमें क्या करते हो आप हेन्स को हेन्स जिसमें एग्स ले कर पाए आर्टिफिशियली उनको क्या करते हो फर्टिलाइज्ड करते हो, तो उसको हम बोलते हैं इंसेमिनेशन, ठीक है। नेचुरल प्रोसेस से नहीं, आर्टिफिशियल प्रोसेस से जब हेन्स एग को ले करती है बाई फीडिंग सम ऑफ द स्पेशल पल्सेस और ग्रेन्स, तो इससे आर्टिफिशियल सेमिनेशन होता है जिससे कि जो एग्स हेन्स है वो एग्स को ले कर सके। All the members of the family help him in various farm activities. Sometimes he takes credit. Credit means loan. He takes credit from a bank or the agricultural cooperative society to buy HYV seeds and implements. Okay. Sometimes he takes loans from a bank or the agricultural cooperative society for the tools, for the implements, or for the HYV seeds he wanted to buy, and his family members help him in various farm activities. जो लेबर का काम है वो family members कर देते हैं। He sells his produce in the mandi, ठीक है, जो nearby मंडी होती है वहां पे वो अपने जितना भी produce है उसको वो sell कर देता है। Since majority of the farmers do not have lack storage facilities, they are forced to sell the produce even when the market is not favorable to them. Sometimes what happen, most of the farmers in India, they are like very poor and they do not have storage facilities. They lack in this storage facility. So what they do, they forced to sell. जिससे कि उनका जो अनाज है grains है खराब ना हो और उनके पास storage system नहीं होता है, तो इस वजह से वो क्या करते हैं उनको जिस भी रेट में whatever the market price they got उस रेट में वो क्या करते हैं उसको सेल कर देते हैं, तो मार्केट जो है उनके लिए फेवरेबल नहीं होता है। सो गवर्नमेंट हैज टेकन
लेकिन सम स्टेप्स टू डेवलप स्टोरेज फैसिलिटीज. आज के अभी के टाइम पे गवर्नमेंट क्या कर रही है, कुछ ऐसी फैसिलिटीज डेवलप कर रही है, कुछ ऐसे स्टेप्स ले रही है जिससे कि फार्मर्स जो है वो अपने ग्रेन्स को, अपने जो भी उनका प्रोडक्शन है उसको अच्छे तरीके से रख सके, और जब भी मार्केट उनके फेवरेबल फेवर में होगी, मार्केट प्राइस जो फेवरेबल मार्केट प्राइस होगी उसमें वो सेल आउट कर सके. फॉर एग्जांपल अब जैसे रेंट पे गवर्नमेंट क्या करती है, रेंट पे स्टोरेज रेंट पे देने लग गई है, कि आप कोल्ड स्टोरेज रेंट पे देने लग गई है जहाँ पे फार्मर्स अपने ग्रेन्स को रख सकते हैं. ठीक है, so this is the case of India. Now a farm in the USA, the average size of a farm in the USA is much larger than that of an Indian farm. Indian farm में कितना था, मुन्ना लाल का 1.5 hectare का था, but जो एक typical farm size है USA का वो कितना है, 250 hectares. Just look at the figure, 250 hectares. एक normal land की 1.5 hectare और India में, और एक USA में एक जो normal average फार्म साइज कितना है, 250 हेक्टर्स का है. द फार्मर जनरली रिसाइड्स इन द फार्म. ठीक है, ये देखो फार्म के बीच में इसका घर बना हुआ है. इट रिसाइड्स मतलब रहता है इन द फार्म. सम ऑफ द मेजर क्रॉप्स ग्रोन आर कॉर्न, सोयाबीन, वीट, कॉटन एंड शुगर बीन. दीज आर सम ऑफ द क्रॉप्स, मेजर क्रॉप्स ग्रोन इन द फार्म्स ऑफ यूएसए. जो होरान, अ फार्मर इन द मिड वेस्ट यूएसए इन आयोवा स्टेट, ओन्स अबाउट 300 हेक्टर्स ऑफ लैंड. अब देखिए जो होरान, जस्ट लाइक मुन्नालाल, जो होरान इज ऑल्सो अ फार्मर, ही लिव्स इन मिड वेस्ट यूएसए, आयोवा स्टेट में रहता है, और हिज एवरेज हिज लैंड साइज इज 300 हेक्टर्स की इसके पास लैंड है. ही ग्रोज कॉर्न ऑन हिज फील्ड आफ्टर मेकिंग श्योर दैट सॉइल एंड वाटर रिसोर्सेज मीट द नीड्स ऑफ दिस क्रॉप. वॉट एवर द क्रॉप्स ही वॉन्टेड टू ग्रो, जस्ट टेक एन एग्जाम्पल, ही वॉन्टेड टू ग्रो कॉर्न. ठीक है, जब ये कॉर्न्स को उसे ग्रो करना होता है तो बिफोर ग्रोइंग द क्रॉप्स वो क्या करता है, वो श्योर हो जाता है, वो ये चीज देख लेता है, एम आई एबल टू माई सॉइल इज, द सॉइल ऑफ द फार्म इज फर्टाइल और नॉट, द वॉटर रिसोर्सेज आर सफिशियंटली देयर और नॉट, उसके बाद ही उस क्रॉप को वो ग्रो करता है. एडिक्वेट, एडिक्वेट मतलब जो भी जरूरी आपके स्टेप्स है. एडिक्वेट मेजर्स आर टेकन टू कंट्रोल पेस्ट that can damage the crop. From time to time, he sends the soil samples to a soil testing laboratory to check whether the nutrients are sufficient or not. Now, whatever the steps are necessary, he take all the steps to control the pests, जो भी insects वगैरह या फिर जो pests damage कर सकती है crop को, तो उसको रोकने के लिए जितने भी measures लेने पड़े वो लेता है. टाइम टू टाइम अपने सॉइल के सैंपल को वो लेबोरेटरी में भी सेंड करता है, जिससे कि उसे पता चल जाता है कि सॉइल में कोई न्यूट्रिएंट्स की कमी तो नहीं है. ठीक है, सफिशियंट न्यूट्रिएंट्स है कि नहीं है. सो द रिजल्ट हेल्प जो होरान टू प्लान अ साइंटिफिक फर्टिलाइजर प्रोग्राम. इफ देयर इज समथिंग विच इट्स सॉइल लैक्स, तो उसके लिए जो भी साइंटिफिक फर्टिलाइजर प्रोग्राम है वो उसको अडॉप्ट करता है, ऑप्ट करता है, और अपनी सॉइल फर्टिलिटी को इंक्रीज करने की कोशिश करता है. His computer is linked to the satellite which gives him a precise picture of his field. देखिए कितनी टेक्नोलॉजी है कि सैटेलाइट से भी लिंक्ड है, जिससे कि उसे पता चल जाता है, सैटेलाइट की पिक्चर्स जो है वो आती रहती है. अब फार्म का साइज इतना बड़ा है, हर एक उसे देखना, क्रॉप को देखना वो इतना इजी नहीं होता, तो क्या करता है, वो चेक कर, वो सैटेलाइट पिक्चर्स से उसको पता चल जाता है कि कोई पेस्ट तो नहीं लग रहा, कहाँ पे फर्टिलाइजर की जरूरत है, कहीं पे वीड्स वगैरह तो नहीं आ रहे हैं. तो सैटेलाइट पिक्चर्स से ये चीजें उसको हेल्प मिल जाती है कि जहां पे भी उसे फर्टिलाइजर्स या पेस्टिसाइड्स जहां पे भी रिक्वायरमेंट है वो वहां पे वो यूज कर सके. ही यूजेस ट्रैक्टर्स, सीड ड्रिल्स, लेवलर, कंबाइंड हार्वेस्टर एंड थ्रेशर टू परफॉर्म वेरियस एग्रीकल्चरल ऑपरेशन. दीज आर सम ऑफ द मशीन्स मैकेनाइज्ड हार्वेस्टिंग आप बोल सकते हो, मशीन्स बोल सकते हो, जो फार्मर्स जो है नॉर्मली फार्मर नॉर्मली यूज करते हैं यूएसए में. तो ट्रैक्टर्स हो गए, सीड ड्रिल्स हो गए, ये सारी चीजें वो यूज करते हैं. हार्वेस्टर हो गए, थ्रेशर्स हो गए, जिससे कि एग्रीकल्चरल प्रोसेस बहुत इजीली हो सके. ग्रेन्स आर स्टोर्ड
ग्रेन्स आर स्टोर्ड इन द ऑटोमेटेड ग्रेन स्टोरेज और डिस्पैच टू मार्केट एजेंसीज. या तो ये देखो पीछे जो भी ये स्टोरेज सिस्टम है यहाँ पे वो अपने ग्रेन्स को स्टोर करके रखता है या फिर मार्केट एजेंसीज में उन्हें डिस्पैच कर देता है, डायरेक्टली मार्केट में सेल आउट कर देता है. द फार्मर इन यूएसए वर्क्स लाइक अ बिजनेसमैन एंड नॉट लाइक अ पीजेंट फार्मर. जो यूएसए के फार्मर्स है एक बिजनेसमैन की तरह रहते हैं, बिजनेसमैन जैसे डील्स करते हैं डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स में, वैसे ही जो फार्मर है यूएसए के वो क्रॉप्स पे डील करते हैं. दे लिव लाइक अ दे वर्क्स लाइक अ बिजनेसमैन नॉट लाइक अ प्रेजेंट फार्मर. स्मॉल फार्मर की तरह वर्क नहीं करते. सो क्लास दिस इज ऑल अबाउट दिस चैप्टर. वी हैव सीन कि एक डेवलप्ड और डेवलपिंग नेशन के एग्रीकल्चर में कितना डिफरेंस है. ठीक है, सो दिस इज ऑल अबाउट टुडे. गो थ्रू दिस चैप्टर, रीड दिस चैप्टर वेरी केयरफुली एंड इफ यू फेस एनी प्रॉब्लम डू लेट मी नो. आई विल सेंड यू द पीडीएफ. I will upload the PDF today and you will get your PDF in the group by tomorrow. So complete your work as soon as possible and send me your notebook pictures in the PDF format through which I can check कि आपने सही से काम किया है कि नहीं किया है. ठीक है, so this is all about today. Thank you so much class. Yes, before going I just want to remind you that you all are supposed to complete your work by Monday, okay? And you all are supposed to submit that work to me. You have to send me the PDF of that chapter, okay? Bye-bye, take care.